दोस्तों यहाँ पर दादाजी के पास एक कद्दू होता है और दादी के पास एक लकड़ी का खिलौना और दूसरी दादी के पास भी एक मुंह वाला खिलौना होता है। और तभी दूसरी दादी दादाजी को धक्का दे देती है और दादाजी वहाँ से गुस्सा होकर चले जाते हैं और एक लकड़ी का टुकड़ा ले लेते हैं और उसको इस प्रकार काट लेते हैं और एक पेन को लेके उसके ऊपर एक कैरेक्टर को ड्रॉ करने लगते हैं कुछ इस तरह, और फिर उस कैरेक्टर को उसका शेप देने लगते हैं। गाइस आगे दादाजी इतना तगड़ा कैरेक्टर बनाने वाले हैं जिसको देखकर आपके भी होश उड़ जाने वाले हैं। लेकिन उससे पहले आप कसम देने वालों की वीडियो को तो लाइक भी करते हो और चैनल को सब्सक्राइब भी करते हो। लेकिन आज देखते हैं कौन कौन अपने इंडिया के लिए सब्सक्राइब और कमेंट करेगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके आई लव माई इंडिया जरूर से लिख देना कमेंट में। गाइस इन दादू ने तो कमाल कर दिया, कितना शानदार पुतला बनाया, इसी बात पे लाइक कर दो।